च से पुन्हा जो रास्ता जाता आहे तिथे पण आपला प्रोजेक्ट दिले झाला आणि नऱ्यामध्ये जे मध्ये ॲक्सिडेंट दिले आपणही दिल्लीवरनं टीम पाठवली ॲक्सिडेंट प्रोन एरिया म्हणून त्याच्यातून ॲक्सिडेंट्स खूप कमी झाले पण मध्येही खूप मोठा ॲक्सिडेंट झाला तर ते काम जे पुणे ते कोल्हापूरचं आहे ते काही कॉन्ट्रॅक्टर्सच्या अडचणीमध्ये आपण ब्लॅकलिस्टही केलं होतं तर ते पूर्ण काम कधी होईल आणि नऱ्याच्या भागामध्ये अजून काही सुधारणा करता येतील का कारण का त्याच्यात ब्लॅक स्पॉट्स आहेत आणि सातत्याने ॲक्सिडेंट्स आधीपेक्षा खूप कमी आहेत पण ते शून्यावर आणण्यासाठी अजून आपल्याला काय करता येईल थँक्यू सर सन्मान्य अध्यक्ष मोदय वैसे जुड़ा जुडावा नाही आहे पण पुणे से, से कोल्हापूर हे बहुत इम्पॉर्टंट रोड आहे इसमें से पुणे सातारा ये विशेष रूप से पहले रिलायंस के पास था अब उसको हमने टर्मिनेट करके रिप्लेसमेंट हुआ है और इस रोड का ऊपर अभी हम लोग फिर से नया अध्ययन कर रहे हैं पुना में जो वेस्टर्ली बाईपास था उसके सर्विस लेन को हम अपने बजट प्रोविजन से उसका काम हम शुरू किया है और ये पूरे पुणे से सातारा तक अच्छा करने के लिए छः हजार करोड़ का डी हमने लगभग बनाया है और जल्दी ही हमारे डिपार्टमेंट की ओर से उसके ऊपर काम किया जाएगा इसमें जो खम्बाट की घाट की जो टनल है उसमें नई टनल पहली पुरानी टनल थी जब मैं पीडब्ल्यू मिनिस्टर था महाराष्ट्र में तब बनाई थी अब इसके बाद में आगे की टनल जो है दो उसमें से एक टनल अब जल्दी हम ओपन कर रहे हैं आगे सातारा के बाद कोल्हापुर तक ऑलरेडी उस काम को अवार्ड किया गया है इस काम में थोड़ी सी दिक्कतें आई है उसका अगले सप्ताह मेरे यहाँ रिव्यू मीटिंग भी है पर इसमें जो जो सुझाव मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कोल्हापुर के थे और बाकी लोगों ने दिए उसको लिए है और ये भी प्रोजेक्ट निश्चित रूप से पूरा करने की कोशिश है और जल्दी ही ये पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट करके एक साल के अंदर ये कंप्लीट करेंगे ताकि ये बीसीएस सी कॉरिडोर है जो बेंगलोर की तरफ जाता है उसमें कोई तकलीफ नहीं रहे महाराष्ट्र से विश्वासार्ह व्यासपीठ सकाळच्या ला ला सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका